एवरीवन, आज हम बोट एयरडोप्स 402 का सेटअप और उनकी जो प्रॉब्लम है उसको ठीक करेंगे। ये जो हमारे बोट के ईयरफोन्स हैं जिनका नाम है एयरडोप्स 402, ये अभी रिसेंटली लॉन्च हुए हैं और ये अभी हमने अनबॉक्सिंग की है इनकी। तो हम जो है लेफ़्ट वाले को लेफ़्ट में डाल देंगे, राइट वाले को राइट में डाल देंगे और एक बार इसको बंद कर देंगे। उससे क्या होगा, ये एक बार सेटअप हो जाएंगे। तो जब आप इनको निकालेंगे, आप किसी एक को भी निकाल सकते हैं, पर अगर आप दोनों को निकालें तो बेटर रहेगा। दोनों को निकालने का फ़ायदा ये रहेगा, ये देखिए ब्लू लाइट जो है ये ऑन हुई है, ये अब इकट्ठे ऑन होकर ये सिंक्रोनाइज़ होगी। अगर आपने इनको कान में लगाया होगा तो आपको आवाज़ भी आएगी। तो अब इनका फर्स्ट सेटअप करके देखते हैं। हम जाएंगे हमारी सेटिंग्स में और ब्लूटूथ ऑन करते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास आ जाना चाहिए एयरडोप्स 402। अब ये जो एयरडोप्स 402 हैं ये कनेक्ट हो जाएंगे और ये अब हम यूज़ कर सकते हैं। हम इसको ट्राई कर देखते हैं। ये रहा हमारा YouTube म्यूज़िक। शायद मेरे डाउनलोड्स अभी तक इसमें बचे हुए हों। ओके, गो टू डाउनलोड्स। ओके, तो हरियाणवी गाना है। जैसे कि आप देख सकते हैं दोनों कानों में आवाज़ आ रही है। पर अब हम डिस्कस करते हैं इसके अंदर जो एक मेजर प्रॉब्लम आती है, जो बहुत ज़्यादा आती है। क्या होता है, जब आप इस पेयर ऑफ ईयरफोन्स को जब आप यूज़ करके कॉल करते हैं तो क्या होगा कि ये कभी कभी सामने वाले इंसान को बहुत ज़्यादा एको देंगे, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट पे भी देखे, बहुत सारे रिव्यूज़ में था, एको आ रही थी, बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्शन आ रहा था। उसका इलाज क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है। आपको दोनों ईयरफोन्स इकट्ठे लेने हैं, दोनों को इकट्ठे दबा कर रखना है और इसको दबा कर रखें। पहले आपको रेड लाइट दिखेगी, रेड लाइट आ गई। अब इसके बाद एक में आपको पर्पल सी लाइट दिखेगी और ये पर्पल आ गई। अब हमें सिंपली इसको अपने अपने लोकेशन में डाल देना है और जब आप इसको दोबारा निकाल के दोबारा कनेक्ट करेंगे तो आपकी एको जा चुकी होगी। अब आई इसके रिव्यू की बात। तो मैं कहूँगा कि 1800 रुपये के हिसाब से, जो कि सेल्स वगैरह में या ऑफ़र्स लगा के थोड़ा और भी कम पड़ सकता है, ये बहुत ही अच्छे ईयरफोन्स हैं और इनकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी लगी मुझे। और ये बहुत अच्छे अल्टरनेटिव रहेंगे अगर आपको एयरपॉड्स जैसा कुछ चाहिए पर आपका पॉकेट अलाउ नहीं करता है और आपको कुछ ऐसा चाहिए जिसमें पैसिव नॉइज़ कैंसलेशन हो, तो ये बहुत ही अच्छा ऑल्टरनेटिव रहेगा मेरे ख्याल से। तो कीप एन आई फॉर